Good morning, students. Good morning, everyone. This is Dr. Anurag Singh. I welcome you on board to the present session of Daily Current Affairs Express on India's largest online learning platform, that is Unacademy. Unacademy के YouTube channel Let's Crack UPSC CSE में आप सभी लोगों का स्वागत है. आज के करंट अफेयर्स के सेशन में we are going to see the news from PIB and from the newspapers, the Hindu, the Indian Express and Live Mint, which is important for UPSC prelims, mains as well as other competitive examinations. But before proceeding ahead, let me know, students, if I am audible and visible so that we may proceed ahead in today's session. Yes, good morning, good morning, namaskar, jai hind. Chaliye shuru karte hain aaj ka lecture. So this is Dr. Anurag, a passionate UPSC mentor and expert in the field for the past one decade in offline mentoring and past 11 months in online mentoring upon the Unacademy platform. In UPSC, I have appeared twice for the personality test, 4 attempts, 4 mains, 2 bar personality test, 2007, I missed by 2 marks, the final selection. I was there in the reserve list of UPSC. I've also worked as assistant commissioner of sales tax in the state services for 3 years, after which I resigned from the service to pursue my passion of mentoring the UPSC aspirants, which I am doing successfully for the past one decade almost. टेलीग्राम चैनल अनअकैडमी अंडरस्कोर अनुराग अंडरस्कोर सिंह जुड़ जाइएगा इस सेशन के फ्री पीडीएफ के लिए एंड फर्दर अपडेट्स के लिए. यस यस, गुड मॉर्निंग गुड मॉर्निंग. और मैं एडवाइस करूंगा, डाउनलोड कीजिए अनअकैडमी लर्निंग ऐप, सब्सक्राइब इधर अपॉन द प्लस और अपॉन द आइकनिक प्लेटफॉर्म. प्लस पे आपको मिलेंगे डेली लाइव क्लासेस, स्ट्रक्चर्ड कोर्सेज, मॉक टेस्ट एंड अनलिमिटेड एक्सेस टू ऑल दीज थिंग्स फ्रॉम टॉप एजुकेटर्स ऑफ द कंट्री. यू कैन सी इट हियर. आइकनिक में कुछ एक्स्ट्रा बेनिफिट्स, पर्सनल गाइडेंस, पर्सनल कोच, टेस्ट एनालिसिस, एक्सपर्ट गाइडलाइंस, स्टडी मटेरियल, स्टडी प्लानर, डेली डाउट क्लैरिफिकेशन, डेली मेंस आंसर राइटिंग प्रैक्टिस. और ये देखिए प्लान्स प्लस और आइकनिक के 1, 2, 3 ईयर प्लान्स. आप ये अमाउंट्स इंस्टॉलमेंट से भी दे सकते हैं, ईएमआईज में, एंड यूज रेफरल कोड अनुराग इन ईदर ऑफ द केस to get a 10% off upon the original prices. 10% off ho jayega prices mein, and saath mein aap mere WhatsApp group pe jud jaiyega for the purpose of notes sharing. Notes, booklets and PDF you'll get from my side, and you'll not need to buy anything except the NCRTs. And students, at present offer is going on. मिनिमम 2 ईयर्स आइकनिक मेंटरशिप प्लान पर आपको एक लिमिटेड सीट्स के स्पेशल बैच में रखा जाएगा. 100 सीट्स का बैच है द टॉप मेंटर्स ऑफ अन अकेडमी. वीकली 1-on-1 पर्सनल मेंटरिंग इन दिस बैच एंड डेली इन पर्सन डाउट सॉल्विंग बाय द टॉप मेंटर्स ऑफ अन अकेडमी यू आर गोइंग टू गेट. और इसका लास्ट डेट आज है June 30. तो इफ यू वॉन्ट टू सब्सक्राइब फॉर आइकनिक, गो फॉर 2 ईयर्स प्लान एंड टूडे इज द लास्ट डेट ऑफ इट. Also, students, maha subscription offer chal raha hai. That is 4 months extra subscription you are going to get over 1 year and 2 year subscriptions. Or this, and today is the last date for the maha subscription offer. Also, you are going to get free test series, India's most comprehensive UPSC test series, free with the subscription worth ₹30,000. Minimum 1 saal ka subscription lena padega aapko. Today is the last date of it. You can see it here. And this test series is excellent, curated by the top educators of Unacademy. So this is it, students. The offers running at present. Aur ye dekhiye, aaj naye batches shuru ho rahe hain Unacademy pe. 1 year, 2 year, Phoenix revision and NCRT batch courses. And this is the free test series, Pathfinder Rise, World Affairs and Unacademy Combat Scholarship Test. These two initiatives are free of cost for everyone. The test series and Unacademy Combat. Unacademy Combat, India's biggest free scholarship test, held every Sunday 11 AM. Test in Hindi and English, and इसमें आप prizes में subscriptions जीत सकते हैं and scholarships. तो चलिए शुरू करते हैं students आज का session. This is my profile link, Anurag IMS is my profile link upon the Unacademy. Follow me. आज 2 lectures तो होंगे ही. This one at 7:30 PM. 1 at 5:45 PM. आज क्लाइमेटोलॉजी स्टार्ट हो रहा है इन फिजिकल ज्योग्राफी. एट 5:45 PM फिजिकल ज्योग्राफी क्लासेस आर गोइंग टू स्टार्ट. ये देखिए द क्लाइमेटोलॉजी पोर्शन. एंड 7:30 पे साइंस एंड टेक का एक ओवरव्यू.
And I am thinking of taking an answer writing session in the afternoon at approximately 1 o'clock. तो आज शायद 3 सेशंस रहेंगे. आंसर राइटिंग कैसे किया जाए, कैसे आगे बढ़ा जाए, एक दो सवाल देखेंगे करंट अफेयर्स के. सो अटेंड ऑल दीज 3 सेशंस फॉर टुडे. और चलिए चलिए स्टूडेंट्स, शुरू करते हैं आज का सेशन. आज है 30 जून. लेट सी आज क्रूशियल न्यूज क्या है न्यूज़पेपर्स में से. सो टेक आउट द एटलस स्टूडेंट्स, टेक आउट जीएस पेपर 1, 2, 3 मेन सिलेबस एंड टेक आउट योर न्यूज नोटबुक एंड टेक आउट 3-4 कलर्ड पेन्स. चलिए आगे बढ़ते हैं स्टूडेंट्स. आज देखते हैं पहला न्यूज ये रहा आपके स्क्रीन पर, एटलस ऑफ ग्लेशियर लेक्स. एंड आज से PIB न्यूज कवर हो रहा है डिटेल में. एटलस ऑफ ग्लेशियर लेक्स इन गंगा बेसिन रिलीज्ड. ग्लेशियर लेक्स, यस यू कैन सी इट हियर. ये देखिए ग्लेशियर लेक्स, ग्लेशियर मेल्टिंग के कारण बनते हैं. एंड क्या ये क्या कहते हैं, द होल ऑफ द हिमालयन बेल्ट. आर दिस ग्लेशियर लेक्स वेरी इंपॉर्टेंट एंड आर दे गेटिंग फॉर्म्ड इन हिमालयन बेल्ट. यस. तो ये द हिंदू का आप न्यूज देख रहे हैं सामने. एटलस ऑफ ग्लेशियर लेक्स रिलीज किया गया है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से. द जल शक्ति मिनिस्ट्री हैज मैप्ड 4,500 लेक्स. यू कैन सी इट हियर. एंड ये देखिए डिटेल यहां पे. ये क्यों इतना क्यों डिटेल में रिलीज किया गया है? Have a look students, just 2 months back there was this big disaster in Chamoli. ये देखिए एक बड़ा disaster आया था चमोली में. ये देखिए फरवरी की बात है, if I am not wrong, Feb month of 2021. And कहा गया glacial burst हो गया. इसका मतलब है glacier का एक टुकड़ा गिर कर it came down in the river. So this is the reason why we are very worried about the Himalayan belt. क्योंकि Himalayan belt से जो भी rivers निकल रही हैं, all of them are fed by glaciers. All of them are fed by glaciers. Agree कर रहे हैं? Tell me students. और यही वजह है glacial lakes की mapping बहुत जरूरी है, क्योंकि climate change के कारण glaciers melt कर रहे हैं. तो students ये देखिए, just I am drawing a map of India out here, just to show the importance of glacial lakes. ये देखिए स्टूडेंट्स, द होल हिमालयन बेल्ट जस्ट अ मिनट. ये देखिए दिस इज द हिमाद्री माउंटेन्स गोइंग आउट हेयर, दिस इज द हिमाचल माउंटेन्स गोइंग आउट हेयर, लेसर हिमालयस, दिस इज द शिवालिक माउंटेन्स. और मैक्सिमम रिवर्स हिमाद्री या हिमाचल माउंटेन से निकलती हैं, मैक्सिमम रिवर्स. एंड दे आर फेड बाई ग्लेशियर्स ऑन दीज माउंटेन्स. ग्लेशियर्स इनफैक्ट हिमालय को थर्ड पोल कहा जाता है, थर्ड पोल आफ्टर द नॉर्थ एंड साउथ पोल, ऑल बिकॉज ऑफ द प्रेजेंस ऑफ ग्लेशियर्स. आई होप यू नो दिस फैक्ट. ये देखिए, और ग्लेशियर का मतलब क्या होता है? ग्लेशियर्स आर मूविंग शीट्स ऑफ आइस. सिंपल, जब कोई पहाड़ी, ध्यान दीजिएगा, माउंटेन टॉप पे आप जाइएगा, द माउंटेन टॉप इज फुल ऑफ, मैंने ये पढ़ाया था आपको 2 days बैक. ये देखिए इट्स फुल ऑफ आइस एंड स्नो. ये देखिए आइस एंड स्नो, एंड This ice and snow gradually melts जब भी temperature rise करता है. And when it melts, the moving sheets of ice, जो भी move करता है नीचे की तरफ, उसे glacier कहते हैं. ये देखिए. So that's it. और ये this क्या कहते हैं, this whole belt is full of glaciers. अभी नंदा देवी glacier news में था, जब when you saw this Chamoli disaster which occurred in February 2021, नंदा देवी glacier. ये देखिए and it wreaked havoc across Uttarakhand at that time. इतना ही नहीं, हमेशा कहा जा रहा disaster prone belt हो गया है उत्तराखंड, क्योंकि ये glaciers और तेजी से melt कर रहे हैं. Melting has become fast. Do you agree? Let me know in the chat box. Melting had become fast. ये देखिए, और जब melt करेगा students कुछ भी, ये क्या कहते हैं, ice का बड़ा टुकड़ा, तो क्या ये downstream बहुत disasters लाएगा? Yes. And this is the belt. You can see it here. इन गंगा प्लेन्स, गंगा प्लेन्स इज द बेल्ट जहां पे सबसे ज्यादा पॉपुलेशन डेंसिटी है. डू यू एग्री? ये देखिए हाईएस्ट पॉपुलेशन डेंसिटी.
out here in Brahmaputra plains as well. In short, maximum population density in this Ganga Brahmaputra plains, and this makes it disaster prone. यही वजह स्टूडेंट्स हमें ऐसे एटलस की जरूरत है, ये देखिए डिजास्टर प्रोन, ऐसे मैप्स की जरूरत है जिससे हम प्रेडिक्ट कर सकें कि आगे अगर कोई डिजास्टर होगा वी शुड मैनेज इट वेल। और ये देखिए ये क्या न्यूज है, एटलस ऑफ ग्लेशियर लेक्स इन गंगा बेसिन रिलीज। ये देखिए इसीलिए एटलस रिलीज किया गया प्रिकॉशनरी मेजर के रूप में। ये तो द हिंदू का न्यूज है। द सेम न्यूज इन PIB मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति। ये देखिए ग्लेशियर लेक एटलस ऑफ गंगा रिवर बेसिन रिलीज। ये देखिए ग्लेशियर लेक एटलस टू बी यूज इन कैरिंग आउट क्लाइमेट चेंज इंपैक्ट एनालिसिस। ये देखिए बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट बता रहे हैं, क्या नोट करना है, चिंता मत कीजिए। क्लाइमेट चेंज इंपैक्ट एनालिसिस, आप बोलेगा ठीक है सर तो ये PIB का न्यूज है, इसमें कुछ एक्स्ट्रा दिया है क्या? यस, ये देखिए दिस इज द मोस्ट क्रूशियल पार्ट ऑफ दिस न्यूज। ये देखिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया हैज सेड व्हाट इज द एक्सपेक्टेड यूज ऑफ द एटलस। ये देखिए इस एटलस फुल ऑफ मैप्स, इस एटलस से क्या जरूरी, क्या क्या फायदा होगा गवर्नमेंट को, क्या कहते हैं पब्लिक को, और इंडिया को ओवरऑल क्या फायदा होने वाला इस एटलस से, ध्यान दीजिएगा। द एटलस प्रोवाइड्स अ कॉम्प्रिहेंसिव एंड सिस्टमैटिक ग्लेशियर लेक डेटाबेस। इज दिस अ डेटाबेस ऑफ ग्लेशियर लेक्स? यस, फॉर गंगा रिवर बेसिन। ये देखिए सेकंड इन द कंटेक्स्ट ऑफ क्लाइमेट चेंज इंपैक्ट एनालिसिस द एटलस कैन बी यूज्ड एज रेफरेंस डेटा। ये देखिए अब हमेशा रिलीज होगा ये एटलस, इस एटलस की हेल्प से पता लगाया जा सकता है क्या लेक्स में चेंजिंग हो रही है, ठीक है क्या लेक्स में चेंजिंग हो रही है, ग्लेशियर लेक्स में क्या क्या चेंजिंग हो रही है। थर्ड, द एटलस प्रोवाइड्स ऑथेंटिक डेटाबेस फॉर रेगुलर एंड पीरियोडिक मॉनिटरिंग ऑफ चेंजेस। ये देखिए कौन से ग्लेशियर लेक्स एक्सपैंड कर रहे हैं, कौन से श्रिंक कर रहे हैं। ये देखिए यस, ये गवर्नमेंट ने रिलीज किया है, ठीक है। द एटलस कैन ऑल्सो बी यूज इन कंजंक्शन विद ग्लेशियर इंफॉर्मेशन। ये देखिए ग्लेशियर्स क्या बन रहे हैं या रिट्रीट कर रहे हैं, जस्ट टू नो द इंपैक्ट ऑफ क्लाइमेट चेंज। ये देखिए एंड दिस क्या कहते हैं, अल्टीमेटली द डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटीज कैन यूज दिस एटलस फॉर डिजास्टर मिटिगेशन प्लानिंग। एग्री कर रहे हैं, डिजास्टर मैनेजमेंट के लिए, प्लानिंग के लिए ये एटलस का बहुत सटीक इस्तेमाल। इन शॉर्ट स्टूडेंट्स ध्यान दीजिएगा, ये एटलस इट्स फुल ऑफ मैप्स। ये देखिए मैप्स, ये मैप्स हमें नहीं पढ़ना है। ये मत कहिएगा कि सर अब क्या ये मैप्स हमें भी पढ़ना है। नो, दिस इज फॉर द गवर्नमेंट एंड फॉर द डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटीज, फॉर द साइंटिस्ट, फॉर द R&D, ठीक है। हमें केवल इसका इस्तेमाल जानना है, यूसेज, और ये यूसेज यहां दिया हुआ है स्टूडेंट्स। इसमें मैप्स ही मैप्स बने हैं, और मैप्स में ग्लेशियर लेक्स जितने बने हैं पूरे गंगा बेसिन में उत्तराखंड में, वो सारे ग्लेशियर लेक्स मैप किए गए हैं, ठीक है। आई सपोज नाउ यू आर गेटिंग द क्रक्स ऑफ दिस। अब आप बोलेंगे सर ग्लेशियर लेक्स का मतलब क्या होता है, आइए देखते हैं क्या ये देखिए ये एक सैटेलाइट इमेज है US का, US कैनेडा बाउंड्री। आर दीज द ग्रेट लेक्स, टेल मी आर दीज द ग्रेट लेक्स स्टूडेंट्स? They are glacial lakes। ये देखिए लेक सुपीरियर सुना होगा आपने, लेक सुपीरियर, लेक मिशिगन सुना है आपने, टेल मी। ये देखिए लेक ओंटारियो, लेक ईरी, लेक ह्यूरॉन। ये देखिए आई सपोज यू गॉट द क्रक्स, दीज आर ग्लेशियर लेक्स, ठीक है। मैक्सिमम ध्यान दीजिएगा वर्ल्ड ओवर जो भी फ्रेश वाटर लेक्स हैं, फ्रेश वाटर लेक्स और पहाड़ियों के नजदीक हैं या पोल्स के नजदीक है, दे आर ग्लेशियर लेक्स। मेल्ट हुआ है ना, ग्लेशियर्स हैव मेल्टेड, एंड नाउ आर द ग्लेशियर लेक्स इंक्रीजिंग इन नंबर? दे आर इंक्रीजिंग स्टूडेंट्स, इंक्रीज कर रहे हैं वो, क्योंकि बर्फ का टुकड़ा है ग्लेशियर और वो मेल्ट कर रहा है। ये देखिए तो अल्टीमेटली इट विल फॉर्म अ लेक। ये देखिए सो द राइज ऑफ ग्लेशियर लेक्स इन गंगा बेसिन, और इस पे ऑलरेडी UPSC ने सवाल भी पूछा हुआ है, एंड ऑलरेडी डाउन टू अर्थ मैगजीन ने इसके बारे में डिटेल्ड आर्टिकल पब्लिश किया था दैट हिंदू कुश ग्लेशियर्स एंड हिमालयन ग्लेशियर्स आर मेल्टिंग।
सो आई सपोज नाउ यू नो द क्रक्स ऑफ द न्यूज. इस न्यूज का सबसे बड़ा कॉम्पोनेंट ये पीआईबी का ये सेकेंड पन्ना, ये देखिए प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो भारत सरकार का ये सेकेंड पन्ना, व्हाट इज द यूसेज ऑफ द एटलस. क्योंकि कहा जाता है डेटाबेस इज द क्रक्स ऑफ डिजास्टर मैनेजमेंट. डू यू एग्री? डेटाबेस, एप्रोप्रिएट डेटाबेस, वो एक हार्ट ऑफ डिजास्टर मैनेजमेंट स्ट्रेटेजी होता है. क्योंकि जब हमें पता रहेगा क्या क्या हो रहा है वहां पे, ग्लेशियर लेक्स बन रहे हैं कि नहीं, मेल्ट कर रहे हैं ग्लेशियर्स की नहीं, अपने आप डिजास्टर मैनेजमेंट सटीक हो जाएगा. और अगर नहीं हम लोग कर पाएंगे डेटाबेस अच्छे से, तो डिजास्टर मैनेजमेंट हो नहीं पाएगा, जैसा अभी चमोली डिजास्टर में हुआ था. यस, ऑल ग्लेशियर लेक्स आर फ्रेश वाटर लेक्स अपॉन फाउंड अपॉन द कंटिनेंट्स, दे आर फ्रेश वाटर लेक्स. ठीक है, तो ये देखिए स्टूडेंट्स, अब यहां से एक सवाल तो बनता है ना, एक सवाल बनता है, एग्जामिन द यूटिलिटी ऑफ द. अब आप बोलेगा सर क्या ये सवाल आ सकता है? नहीं भी आएगा तो आप ये न्यूज लिंक कर सकते हैं डिजास्टर मैनेजमेंट में. एग्जामिन द यूटिलिटी क्या क्या इस्तेमाल हो सकता है, यूटिलिटी ऑफ द ग्लेशियर लेक एटलस, ऑफ द एटलस ऑफ ग्लेशियर लेक्स, एटलस ऑफ ग्लेशियर लेक्स रिलीज्ड या पब्लिश्ड रिसेंटली. ठीक है, पब्लिश्ड रिसेंटली, 10 marks, 150 words. ठीक है, इतने स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चंस नहीं आएंगे, बट आपके लिखने से एक फायदा होगा, आपको कम से कम कहां कहां लिंक करना आपको पता चल जाएगा. ठीक है, फॉर एग्जाम्पल इफ एनी क्वेश्चन कम्स ओवर डिजास्टर मैनेजमेंट, डोंट यू थिंक डिजास्टर मैनेजमेंट में व्हाट स्टेप्स हैज द गवर्नमेंट टेकन? यस, एक एटलस रिलीज किया है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने, आप लिख सकते हैं. क्लाइमेट चेंज में कुछ आएगा, क्लाइमेट चेंज इज अकरिंग? यस, क्लाइमेट चेंज इज अकरिंग एंड इट इज इंपैक्टिंग द ग्लेशियर्स ऑफ गंगा बेसिन. आप कहीं भी 20 वर्ड्स यहां से निकाल कर लिख सकते हैं. एंड टू काउंटर द एंड टू हैव अ डेटाबेस द गवर्नमेंट रिलीज द एटलस. ठीक है, दो एग्जांपल्स तो होगा यहां पे क्या क्या इस्तेमाल हो रहा है इस एटलस का. और मैं तो बस एक्सपेक्ट कर रहा हूं स्टूडेंट्स एक फुल फ्लेज्ड क्वेश्चन, क्या ग्लेशियर बर्स्ट और एवलेंच के ऊपर. ठीक है, जो अभी नंदा देवी ग्लेशियर में हुआ, और एंड इट इज बिकमिंग वेरी कॉमन अक्रॉस द हिमालयन बेसिन. यस, तो सेकेंड न्यूज इसी एटलस के साथ ये सेकेंड न्यूज रिलीज हुआ है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से, चमोली डिजास्टर ड्यू टू एवलांच सेज द जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया. ये देखिए धौली गंगा हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट, ये वही डैम है स्टूडेंट्स जो डैमेज हुआ है. ये देखिए, यस, गुड मॉर्निंग, जुड़ जाइए, बहुत इंटरेस्टिंग सेशन चल रहा है. ये देखिए, ये वही डैम है विच हैज गॉट डैमेज्ड, चमोली डिजास्टर. ठीक है, रैनी विलेज, आई होप आपको याद है, फरवरी 2021. दिस इज अनदर टाइप ऑफ डिजास्टर विच इज बिकमिंग कॉमन अक्रॉस द हिमालयन बेसिन. यस, और ये एवलांच का मतलब क्या होता है, एवलांच क्यों कहा गया इसे? जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने कहा इट्स एवलांच. एवलांच, हैव अ लुक, एवलांच इज Falling pieces of rock and ice together. ये देखिए, rock के साथ में, यानी कि पत्थर के टुकड़े, soil और साथ में ice, एक साथ गिरना शुरू होता है, उसे avalanche कहते हैं. ये देखिए avalanche. Yes, atlas release करना एक step है, proactive action for disaster management. ठीक है, तो ये देखिए स्टूडेंट्स, इसका मतलब है जो अभी फरवरी में हुआ था, इट वाज अ एवलांच, ये जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने कहा. एवलांच का मतलब क्या है, रॉक्स भी थे इसमें. ये देखिए, ये रॉक्स क्यों गिर रहे थे अलोंग विद आइस. ये देखिए, रॉक्स एंड आइस फेल टुगेदर. क्या पहाड़ी के ऊपर से स्टूडेंट्स क्या रॉक्स एंड आइस गिरते हैं बिकॉज ऑफ ग्रेविटी पुल? टेल मी, ग्रेविटी, क्या ग्रेविटेशनल पुल होता है? पहाड़ी के पास जाते हैं, आपको नहीं लगता कि आप ऊपर देखते रहते हैं कुछ पत्थर ना गिर जाए? ठीक है, तो पत्थर ना गिर जाए कहीं, तो पत्थर गिरेगा, आप बचते चलते हैं हर जगह. दिस इज अ क्लासिकल एग्जांपल ऑफ ग्रेविटी पुल अपॉन द रॉक्स एंड द आइस ओवर द माउंटेन्स.
इसे मास वेस्टिंग कहते हैं. आई हैव टेकन अप दिस डिटेल्ड टॉपिक इन इन फिजिकल ज्योग्राफी. और यही वजह है स्टूडेंट्स दैट इसका मींस अब रही सर ये अभी क्यों रिलीज हुआ आफ्टर 3-4 मंथ्स, क्योंकि रिसर्च होता है ना भाई वहां पे नंदा देवी ग्लेशियर के आसपास. रिसर्च करना अपने आप में एक टफ, बहुत टफ है. ठीक है, उस जगह पे देखना कैसे क्या हुआ था, ठीक है, क्या वहां कंडीशंस हैं, ऑब्जर्वेशंस करना, क्या वहां पे आगे कुछ हो सकता है नहीं हो सकता है, इट टेक्स टाइम स्टूडेंट्स, इट कैनॉट बी डन ऑन द स्पॉट. यस, तो इन शॉर्ट आवर रिसर्च वॉज डन एंड रिसर्च में यही आया, इट वॉज मास वेस्टिंग रेस्पॉन्सिबल फॉर एवलांच. ये देखिए, अब आप बोलेगा ओके सर इसका मतलब है मास वेस्टिंग पे कोई सवाल आया, लैंडस्लाइड पे कोई सवाल आया, तो ये लिंक कर सकते हैं 20 वर्ड्स. यस, चमोली डिजास्टर इज अ क्लासिकल एग्जांपल, अ केस स्टडी, इट्स अ केस स्टडी फॉर मास वेस्टिंग. ये देखिए भाई मास, देखिए एवलांच अकर करता है माउंटेनियस बेल्ट्स में, ग्रेविटी पुल तो हमेशा होता है लेकिन अब ज्यादा तेजी से अकर कर रहा है, क्यों? क्लाइमेट चेंज. ये देखिए जब मेल्टिंग हो रहा है आइस का अपने आप तेजी से हो रहा है. देखिए क्लाइमेट चेंज ने सारी चीजों को तेज कर दिया, सारे डिजास्टर्स को. ऑल दिस डिजास्टर्स हैपेंड प्रीवियसली आल्सो, इट हैज जस्ट गॉट स्पीड एंड अप. डू यू एग्री? स्पीड एंड अप. ये देखिए, ये देखिए भाई, देखिए यहां पे अर्ली वार्निंग सिस्टम लगाना बहुत मुश्किल है, ठीक है, बट नाउ द सिस्टम्स आर बीइंग इंस्टॉल्ड. अब देखिए एक्चुअली अभी तक सबसे बड़े डिजास्टर्स साइक्लोन्स थे, साइक्लोन्स के लिए बे ऑफ बंगाल एंड अरेबियन सी में लगाया गया वार्निंग सिस्टम्स, ठीक है, सुनामीज थे लगाया गया है. अब ये भी एक बड़े डिजास्टर बनकर उभर रहे हैं, तो अब द फोकस हैज शिफ्टेड टू द हिमालयन बेल्ट, दैट्स इट. तो चलिए आगे बढ़ जाए स्टूडेंट्स. आई सपोज यू गॉट द क्रक्स ऑफ द डिस्कशन. एटलस बहुत हेल्प करने वाला है आपको, नहीं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को. आपको ये एटलस नहीं पढ़ना है. अगर खूब एक्साइटमेंट है पढ़ने का फिर भी मत पढ़िएगा, ठीक है, इट विल बी फुल ऑफ डेटा ओनली. चमोली डिजास्टर में अभी जो रीसेंट आया है जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया, इससे बड़ा क्या होगा डेटा. ये देखिए इसने कहा है कि इट वॉज एवलांच. ये देखिए, दैट्स इट. चलिए आइए देखते हैं स्टूडेंट्स इस टॉपिक को कहाँ लिंक कीजिएगा. क्लाइमेट चेंज एंड इम्पैक्ट ऑन हिंदू कुश ग्लेशियर्स. एग्री कर रहे हैं? मैं ज्योग्राफी में जीएस ज्योग्राफी दिस क्वेश्चन माइट कम अप दैट इम्पैक्ट ऑफ क्लाइमेट चेंज ऑन हिंदू कुश ग्लेशियर्स. क्या ये सवाल टैकल कीजिएगा आप लोग? एक सवाल लिख लीजिए यहाँ पे स्टूडेंट्स. दिस जस्ट अ मिनट, मैं यहाँ लिख रहा हूँ क्वेश्चन, लिखिए यहाँ पे. This elaborate upon the impacts of, elaborate upon the impacts of, आप लोग चैट बॉक्स में लिख भी सकते हैं इसका आंसर अभी, ठीक है. इंपैक्ट्स नंबर वाइज इंपैक्ट्स लिखने हैं. एलाबोरेट अपॉन द इंपैक्ट्स ऑफ क्लाइमेट चेंज, ऑफ क्लाइमेट चेंज ऑन हिंदू कुश ग्लेशियर सिस्टम, ठीक है, हिंदू कुश ग्लेशियर सिस्टम, दैट्स इट. ठीक है, 10 मार्क्स 150 वर्ड्स. गेटिंग द पॉइंट? तो यहां पे देखिए स्टूडेंट्स, अब टेक एडवांसमेंट हो रहा है, अब डिजास्टर मिटिगेशन डिजास्टर मैनेजमेंट किया जाएगा, लेकिन ये सवाल जीएस ज्योग्राफी में आ सकता है, ठीक है. और ये देखिए सेकंड पार्ट इसका, और कहां लिंक हो सकता है? डिजास्टर मैनेजमेंट में ये टॉपिक लिंक हो सकता है. ये देखिए, चलिए आगे बढ़ जाए. आई सपोज यू विल राइट दिस आंसर. इंपैक्ट्स, क्या क्या प्रभाव पड़ रहा है क्लाइमेट चेंज का हिंदू कुश ग्लेशियर सिस्टम पे? क्या प्रभाव पड़ रहा है? फास्ट इंक्रीज्ड मेल्टिंग, ठीक है. सेकंड अकरेंस ऑफ एवलांच, थर्ड अकरेंस ऑफ ग्लेशियल आउटबर्स्ट लेक, ठीक है, यू कैन लिंक इट ऑल दिस न्यूज, ठीक है. फोर्थ एक्सेसिव फ्लड्स इन द गंगा बेसिन, फिफ्थ ड्रॉट इन द लॉन्ग टर्म, बहुत सारे इंपैक्ट्स हैं शॉर्ट टर्म लॉन्ग टर्म. उसके बाद बायोडाइवर्सिटी पे इंपैक्ट, दैट्स इट. मैं बता दूं आपको स्नो लेपर्ड को चिंता की करने की बात है. अब स्नो लेपर्ड इन्हीं सब बेल्ट्स में रहता है, आइस कवर्ड बेल्ट्स में, और अब अगर स्नो खत्म हो जाएगा तो वो चला जाएगा यहां से.
चलिए चलिए आगे बढ़ जाएं स्टूडेंट। सेकंड न्यूज ये देखिए, अभी ये न्यूज कुछ ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है, बट अभी इस पे न्यूज आएगा। इंडिया यूएस रिलेशंस, सीजनड साउथ एशिया डिप्लोमेट मिस्टर अतुल केशाप अपॉइंटेड नेक्स्ट यूएस चार्ज्ड अफेयर्स इन इंडिया। ये देखिए यूएस एम्बेसडर का पोजीशन टेम्पररी अभी खाली है एंड मिस्टर अतुल कश्यप अपॉइंटमेंट हुआ है यहाँ पे, ये देखिए फ्रॉम द यूएस, ठीक है, टेम्पररी अपॉइंटमेंट है। ही वॉज ऑलरेडी द यूएस एम्बेसडर टू श्रीलंका एंड मालदीव्स, ये देखिए, एंड ही हैज प्लेड अ वाइटल रोल, ठीक है, यूएस का इंटरेस्ट बढ़ाया है उन्होंने इंडियन ओशन बेल्ट में। तो इसका मतलब है दैट डोंट यू थिंक दैट यूएस हैज बिकम वेरी वेरी प्रोएक्टिव रिगार्डिंग द इंडियन ओशन रीजन। और अब जो भी अपॉइंटमेंट होगा, देखिए यहाँ पे डैनियल स्मिथ इज रिटायरिंग, ठीक है, एट द टॉप मोस्ट द एम्बेसडर टू इंडिया। और यही वजह है कि अब एम्बेसडर कौन बनेगा, कौन राजदूत बनकर आएगा यूएस से, बहुत बड़ा फोकस उसके ऊपर। तो जैसे इंडिया में आईएफएस ऑफिसर्स हैं, दे प्ले अ क्रूशियल रोल इन डेवलपमेंट ऑफ रिलेशंस, डोंट यू थिंक स्टूडेंट्स? आईएफएस ऑफिसर्स के ऊपर बहुत बड़ा, दे आर द इंटीग्रल एलिमेंट्स ऑफ रिलेशंस बिटवीन टू कंट्रीज, यस। वैसे ही वहां से भी राजदूत एम्बेसडर्स, तो यहाँ पे इंडियन ओशन पे यूएस की बहुत प्रोएक्टिव नजर। और ये देख सकते हैं आप, अभी टेम्पररी अपॉइंटमेंट किया गया, परमानेंट किसे अपॉइंट किया जाएगा स्टिल इट्स नॉट क्लियर। तो चलिए आगे बढ़ जाए, इसमें से कुछ नोट ऐसे करना नहीं है, ठीक है। यस, इंडियन डायस्पोरा, इंडियन ओरिजिन के लोग हर जगह है, यू कैन लिंक दिस न्यूज, ठीक है। चलिए आगे बढ़ जाए, द थर्ड न्यूज ऑफ टूडे इज दिस वन, द हिंदू का न्यूज है, इंडियंस वैल्यू रिलीजियस फ्रीडम नॉट इंटीग्रेशन, साउथ इंडिया मोर इंक्लूसिव सेज पीयू सेंटर रिपोर्ट ऑन रिलीजियस एटीट्यूड्स इन द कंट्री। पीयू सेंटर रिपोर्ट क्या कुछ याद है स्टूडेंट्स? वॉज दिस द सेम सेंटर विच पब्लिश सम रिपोर्ट ओवर इनइक्वालिटी जस्ट 3 months बैक? टेल मी इन द मंथ ऑफ फरवरी मार्च, ये देखिए गेटिंग द पॉइंट। तो ये देखिए स्टूडेंट्स, पीयू सेंटर रिपोर्ट इनइक्वालिटी पे आया था और अब रिलीजियस फ्रीडम पे आया है, एंड द रिपोर्ट सेज दैट इंडियंस वैल्यू रिलीजियस फ्रीडम द मैक्सिमम एंड दे क्या कहते हैं, दे फेवर रिलीजियस फ्रीडम नॉट इंटीग्रेशन। इन शॉर्ट, क्या यही स्टूडेंट्स इंडिया के सेक्युलरिज्म का यही कोर है क्या? टेल मी, सेक्युलर, बीइंग सेक्युलर, क्या सेक्युलर वर्ड? टेल मी स्टूडेंट्स, सेक्युलरिज्म क्या इंडिया के कॉन्स्टिट्यूशन में एम्बाइब्ड है? यस। और फंडामेंटल राइट्स में आर्टिकल 25 to 28, ये देखिए 25 to 28 आर्टिकल्स, क्या ये फंडामेंटल राइट्स हैं? राइट टू रिलीजन, ये देखिए यहां देखिए लिखा हुआ है आर्टिकल 25 to 28, डिटेल्ड एस्पेक्ट ऑफ राइट टू रिलीजन, ये देखिए। और आर्टिकल 25 में क्या है और आर्टिकल 26 में क्या है? दीज आर द टू कोर एरियाज, ये देखिए। आर्टिकल 25 कंटेन्स ऑल पर्सन्स आर इक्वली एंटाइटल्ड टू फ्रीडम ऑफ कॉन्शियंस एंड फ्रीडम टू प्रोफेस प्रैक्टिस एंड प्रोपगेट रिलीजन, ये देखिए। आप जिस धर्म को प्रोफेस करते हैं, डिक्लेयर करते हैं एज योर फेथ, यू कैन डिक्लेयर इट, प्रैक्टिस इट्स रिचुअल्स एंड प्रोपगेट इट्स गुड पॉइंट्स, ये देखिए, ट्रांसमिट एंड डिसमिनेट द बिलीफ एंड यू आर फ्री टू मोल्ड योर ओन रिलेशन विद गॉड। दीज फोर वर्ड्स आर द कोर ऑफ इंडियाज इंडिविजुअल्स राइट टू रिलीजन। ये चार शब्द जरूर नोट कीजिएगा, प्रिलिम्स इट कैन बी आस्क्ड, ये देखिए प्रिलिम्स दिस कैन बी आस्क्ड। आर्टिकल 25 में कौन कौन से शब्द मेंशन किए गए? कॉन्शियंस, प्रोफेस, प्रैक्टिस एंड प्रोपगेट, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। एंड आर्टिकल 26, एवरी रिलीजियस सेक्शन मीन्स इट्स अ कलेक्टिव राइट, ये देखिए, ग्रुप ऑफ पीपल, कलेक्टिव राइट, हैज द राइट टू एस्टैब्लिश एंड मेंटेन इंस्टीट्यूशंस फॉर रिलीजियस पर्पसेस, ये देखिए, एंड मैनेज इट्स ओन रिलीजियस अफेयर्स। यस, रिलीजियस सेक्शन, ग्रुप ऑफ पीपल फॉलोइंग अ रिलीजन, दे कैन एस्टैब्लिश
institutions, religious places, and manage it completely independent of anyone. They can manage it. प्रोपगेशन का मतलब क्या होता है स्टूडेंट्स? प्रोपगेशन का मतलब फॉर एग्जांपल देखिए, चार इसमें एस्पेक्ट्स हैं. कंसियंस, कंसियंस का मतलब मैं किस भगवान को मानता हूं, मैं किस धर्म को मानता हूं और किस तरीके से मानता हूं, सब इंडिविजुअल पर डिपेंड करता है. सेकंड, प्रोफेस. प्रोफेस का मतलब होता है फ्रीली डिक्लेयर करना कि आप किस धर्म को मानते हैं, आप किस भगवान में विश्वास रखते हैं और आपका रिलेशन क्या है, मीन्स आप किस तरीके से भगवान को मानते हैं. थर्ड, प्रैक्टिस. You are free to perform rituals and worships. ये देखिए. And fourth, propagate होने का मतलब क्या? Propagate means आप good points. जैसे आपको लगता है कि अच्छा this क्या कहते हैं, मैं जो follow करता हूँ उसमें ये अच्छी चीजें हैं. You can go and freely tell without alluring anyone. Propagation doesn't mean conversion. Let me tell you, it doesn't mean conversion. ये देखिए, इस चीज को ध्यान में रखिएगा. प्रोपगेट करने का मतलब होता है ऐसी बातचीत में अच्छी चीजें से आप अपने बारे में बताते हैं, तो आप बता सकते हैं मैं ये चीज मानता हूं क्योंकि मुझे ऐसा लगता है. ठीक है, अब ये क्यों आया है यहां पे? ठीक है, ये न्यूज क्यों आया है? इट शोज दैट इंडियंस साउथ इंडिया सॉरी इंडियंस आर मोर इंक्लूसिव ऑफ रिलीजियस फ्रीडम. इन शॉर्ट, टेल मी स्टूडेंट्स, tell me, does this show India's secular stance? Yes. And क्या इसमें बहुत बड़ा रोल हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का है? Yes. ये देखिए, इसीलिए if any question comes up over secularism, right to religion, don't forget to mention this report. मैंने इसीलिए ये पढ़ाया है आर्टिकल 25 और 26. ठीक है, तो ये देखिए, इंडियंस वैल्यू रिलीजियस फ्रीडम नॉट इंटीग्रेशन, इट दिस रिपोर्ट हैज कम अप. अब यहां से आप बोलिएगा कि सर ऐसे सर्वेज हो रहे हैं, ठीक है, रिलीजियस एटीट्यूड के ऊपर, क्या ये सैंपल सर्वेज होते हैं? दे आर सैंपल सर्वे स्टूडेंट. सैंपल सर्वे का मतलब क्या होता है? टेल मी, व्हाट इज मीनिंग ऑफ सैंपल सर्वे? सैंपल सर्वे आपने पढ़ा होगा ऑप्शनल्स में, एंथ्रोपोलॉजी, सोशियोलॉजी. ठीक है, गेट द पॉइंट. अब यहां से क्या, इस न्यूज से क्या उठाना है? अच्छा पॉइंट उठाना यही है, इंडिया इज सेक्युलर टू द कोर. यस, ठीक है. और ध्यान दीजिए स्टूडेंट्स, अल्टीमेटली इट शोज दैट जो क्या कहते हैं सैंपल सर्वे होता है उसमें ये दिख रहा है दैट स्टिल जो सेक्युलरिज्म है, यहाँ लिखा हुआ है सेक्युलरिज्म इज अ इंस्टिंक्ट ऑफ इंडियंस ये मानते हैं. अब आप बोलेगा सर लेकिन कुछ परेशानियां तो हमेशा होती रहती हैं. यस, प्रॉब्लम्स डू अराइज. ठीक है, तो यहां पे देखिए लिखा तो हुआ है ना, यहां पे देखिए 90%, 89%, 82%, 78%. ठीक है, इसका मतलब है कि मेजॉरिटी ऑफ देम आर सपोर्टिंग सेक्युलरिज्म. कुछ 20-30% बिलीव इन इंटीग्रेशन, नॉट इन फ्रीडम. बात समझ में आ रही है? सो दिस इज अबाउट द ओपिनियन ऑफ पर्सन टू पर्सन. मेजॉरिटी की यहां बात हो रही है. ठीक है, तो अब आप ये बोलिए ठीक है सर, यानी कि सर अब आप ये बताइए, बीइंग अ यूपीएससी एस्पिरेंट, टेल मी वन थिंग, बीइंग अ यूपीएससी एस्पिरेंट, आर यू मोर क्या कहते हैं, अगर मैं बोलूंगा आर यू मोर ऑफ अ मॉडरेट काइंड, लेट मी नो, मॉडरेट टाइप, यस. ठीक है, एंड बिलीविंग इन द कॉन्स्टिट्यूशनल वैल्यूज, आर यू मोर ऑफ अ मॉडरेट टाइप, यस, जिसमें आप सबको स्पेस देते हैं ओपिनियन का. ठीक है, आप सबको स्पेस देते हैं आर्टिकल 25, 26, 27, 28 का. गेटिंग द पॉइंट? इट्स ऑल अबाउट दिस रिपोर्ट कैन बी 20 वर्ड्स कैन बी एक्सट्रैक्टेड एंड रिटन एनीवेयर ओवर एनी क्वेश्चन ओवर सेक्युलरिज्म. दैट्स इट. ठीक है, रिपोर्ट में आया हुआ है 80% पीपल बिलीव इन रिलीजियस फ्रीडम. यू कैन लिंक दिस रिपोर्ट. कुछ भी सेक्युलरिज्म पे आया लिखिएगा लास्ट 20 वर्ड्स. अ रिसेंट रिपोर्ट बाई प्यू रिसर्च सेंटर, it published that approximately 78-80% Indians believe in secularism. चलिए आगे बढ़ जाएं students. ठीक है, ये देखिए इसको link करना है, secularism पे कुछ भी आएगा, ठीक है, religious freedom पे कुछ भी आएगा, you can link this. ठीक है, what is the meaning of being secular? इतना याद रखिएगा students, secular का मतलब India में कुछ और ही है.
इसका मतलब क्या है? ह्यूमैनिटी। अगर संविधान देखिएगा, इट्स मीनिंग इज ह्यूमैनिटी, इंसानियत, क्योंकि इंसानियत से बड़ा धर्म कोई नहीं है। इट्स द मोस्ट क्रूशियल रिलीजन ऑफ द वर्ल्ड, यस, एंड दिस इज बिलीव्ड बाय एवरी इंडियन। इट वाज बिलीव्ड बाय एवरी इंडियन एट द टाइम ऑफ फ्रीडम मूवमेंट, यस। ठीक है, ये साउथ इंडिया लिखा हुआ है यहां पे, देखिए साउथ एशिया की बात नहीं है, ये देखिए साउथ इंडिया लिखा हुआ है, ठीक है। तो ये क्या कहते हैं, इट्स ह्यूमैनिटी, इंसानियत। आप क्या कहते हैं, इंडिया में स्टांस देखिए, और यही इंसानियत या ह्यूमैनिटी, इट्स ड्राइविंग फोर्स ऑफ यूनिटी, यस। विल यू बिलीव स्टूडेंट्स, जितना इंडिया में डाइवर्सिटी है उसमें इतनी यूनिटी बरकरार है, इट्स अ वेरी वेरी बिग एसेट फॉर द कंट्री एंड इट शुड बी देयर। वी आर प्राउड टू बी इंडियन, दिस इज द रीजन। जब ब्रिटिशर्स आए थे यहां पे, उनको निकाल फेंका सबने मिलकर, इररेस्पेक्टिव ऑफ इन टू विच रीजन दे बिलोंग टू विच लैंग्वेज दे स्पोक, दैट्स इट। ठीक है, चलिए आगे बढ़ जाएं स्टूडेंट्स। अगला टॉपिक ये देखिए, एंश्योर दैट नो माइग्रेंट वर्कर्स गोज हंगरी, सुप्रीम कोर्ट इंस्ट्रक्ट्स द गवर्नमेंट। ये देखिए, वन नेशन वन राशन कार्ड इंप्लीमेंट होना चाहिए, सुप्रीम कोर्ट कह रहा है। इसने जुलाई 31 को लास्ट डेट दिया है, जुलाई 31st, इंप्लीमेंट वन नेशन वन राशन कार्ड, इज दिस अ इंटीग्रल एलिमेंट ऑफ फूड सिक्योरिटी, टेल मी स्टूडेंट्स। ये देखिए, फूड सिक्योरिटी का क्या ये इंटीग्रल एलिमेंट है, वन नेशन वन राशन कार्ड? ये कितने दिन से डिस्कशन में चल रहा है, ये देखिए द हिंदू का न्यूज आउट हियर, द हिंदू का न्यूज, और ये देखिए द इंडियन एक्सप्रेस का न्यूज। ये देखिए, अ क्लासिकल एग्जांपल ऑफ सुप्रीम कोर्ट्स जुडिशियल एक्टिविज्म। सुप्रीम कोर्ट कह रहा है बहुत हो गया, इतना टाइम मिल गया, लेकिन राशन कार्ड रिफॉर्म नहीं हुआ अभी तक। जुलाई 31 लास्ट डेट है, सारे स्टेट्स में वन नेशन वन राशन कार्ड आना जरूरी है। और आप बोलेगा सर इसमें कुछ नया है क्या? यस, इसमें कुछ नया है, ध्यान दीजिएगा। ये इंडियन एक्सप्रेस में एक्सप्लेन पेज इट हैज कम, और इसमें कुछ यहां पे नया है। ये देखिए क्या नया है, आइए देखते हैं, इसको डिटेल किया मैंने यहां पे। वन नेशन वन राशन कार्ड सिस्टम इनेबल्स अ माइग्रेंट वर्कर एंड देयर फैमिली मेंबर्स टू बाय राशन फ्रॉम एनी राशन शॉप एनी वेयर इन द कंट्री। एग्री कर रहे हैं, कहीं से भी आप राशन खरीद सकते हैं पूरे देश में। एग्जाम्पल दिया है, बस्ती डिस्ट्रिक्ट से माइग्रेंट वर्कर मुंबई में जाकर रह रहा है, ही कैन बाय इट फ्रॉम मुंबई एज वेल। ये देखिए क्या स्टूडेंट्स, इसी को फ्लेक्सिबल राशन कार्ड सिस्टम कहते हैं। डज दिस एड फ्लेक्सीबिलिटी इन गवर्नेंस, टेल मी इन द चैट बॉक्स। ये देखिए, ये वर्ड इंपॉर्टेंट है, और ये ध्यान दीजिएगा, इसको प्रमोट करने के लिए सेंट्रल गवर्नमेंट ने कहा था कोविड-19 पैंडेमिक के समय, लास्ट ईयर ही फर्स्ट वेव के समय, दैट अगर आप इसको अडॉप्ट करते हैं, यू आर द स्टेट गवर्नमेंट, इफ यू अडॉप्ट दिस इनिशिएटिव, इफ यू बिकम अ पार्ट ऑफ वन नेशन वन राशन कार्ड, ठीक है, देन यू आर गोइंग टू गेट एडिशनल आपको फूड ग्रेन्स मिलेंगे, दैट्स इट। तो मेनी स्टेट्स केम अप इन दिस, भाई एडिशनल मिलेगा तो इससे अच्छा क्या हो सकता है। और ये देखिए स्टूडेंट्स, ये कैसे वर्क करता है, यही इंपॉर्टेंट है यहाँ पे। ये देखिए, वन नेशन वन राशन कार्ड इज बेस्ड ऑन टेक इन्वॉल्विंग बेनिफिशरीज राशन कार्ड, आधार नंबर, ये प्रिलिम्स में आ सकता है, क्या क्या चीजें चाहिए, ये देखिए आधार नंबर एंड इलेक्ट्रॉनिक पॉइंट ऑफ सेल सिस्टम। ये देखिए इलेक्ट्रॉनिक पॉइंट ऑफ सेल, जहां पे बायोमेट्रिक के लिए, बायोमेट्रिक आइडेंटिफिकेशन के लिए डिवाइसेस रहते हैं। डू यू एग्री, लेट मी नो इन द चैट बॉक्स, डू यू एग्री बायोमेट्रिक ऑथेंटिकेशन। और इतना ही नहीं, ये पूरा डेटा दो जगह पे होस्ट हो रहा है, ऑन टू वेबसाइट्स। वन वेबसाइट इज अन्न वितरण, ये देखिए अन्न वितरण डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ फूड ग्रेन्स, ये एक वेबसाइट है, एंड सेकेंड इज इंटीग्रेटेड मैनेजमेंट ऑफ पीडीएस। ये देखिए IMPDS, दो वेबसाइट्स। अन्न वितरण में क्या दिया हुआ, ध्यान दीजिएगा, अन्न वितरण हैज रिकॉर्ड ऑफ ट्रांजैक्शंस इनसाइड अ स्टेट, इंट्रा स्टेट ट्रांजैक्शंस। यानी अगर आप यूपी में हैं और आप बस्ती डिस्ट्रिक्ट से जा रहे हैं टुवर्ड्स नोएडा,
ठीक है, या गाजियाबाद, और वहां पे जाकर परचेस कर रहे हैं राशन, तो इसका डेटा कहां होगा? अन्न वितरण पोर्टल पे। ये देखिए इंपॉर्टेंट पॉइंट। लेकिन अगर आप बस्ती डिस्ट्रिक्ट से जा रहे हैं मुंबई महाराष्ट्र और वहां राशन ले रहे हैं, आपका डेटा होगा किसके ऊपर? इंटीग्रेटेड मैनेजमेंट ऑफ पीडीएस। अलग अलग दो वेबसाइट से, ध्यान दीजिएगा। गेटिंग द पॉइंट स्टूडेंट्स, अन्न वितरण एंड इंटीग्रेटेड पीडीएस सिस्टम, दो वेबसाइट्स, अलग अलग डेटा, वन स्टेट्स के अंदर का डेटा, वन नेशनल लेवल डेटा एक जगह पे। क्या डेटाबेस बहुत इंपॉर्टेंट है? यस। अब देखिए स्टूडेंट्स, मैं बता दूं दैट यस दिस क्या सर, ये क्या कहते हैं, वन नेशन वन राशन कार्ड, लास्ट ईयर ही रिफॉर्म्स हो जाने चाहिए थे, बट डिलेज। इट डिपेंड्स अपॉन सेंट्रल स्टेट रिलेशंस एज वेल, इट डिपेंड्स अपॉन द पॉलिटिकल विल पावर एज वेल, एंड इसीलिए पूरे इंडिया में नहीं हो पाया ठीक से। एंड वन मोर थिंग, राशन कार्ड, इसके लिए इसमें एक कमी है, यू नीड टू हैव अ राशन कार्ड, डू यू एग्री? टेल मी। अब जिनके पास राशन कार्ड नहीं है उनका क्या, उन्हीं की तो असली समस्या चल रही है, ठीक है। इट्स अ क्लासिकल एग्जाम्पल ऑफ ई गवर्नेंस, इट्स अ क्लासिकल एग्जाम्पल ऑफ प्रॉपर सेंट्रल स्टेट रिलेशंस आर नीडेड, इट्स अ क्लासिकल एग्जाम्पल ऑफ कोऑपरेशन इज नीडेड इन सेंट्रल स्टेट रिलेशंस, डू यू एग्री? कोऑपरेशन इज नीडेड इन सेंट्रल स्टेट रिलेशंस फॉर द इंप्लीमेंटेशन, यूनियन स्टेट रिलेशंस, यूनियन वर्ड ज्यादा अच्छा है, फॉर द इंप्लीमेंटेशन ऑफ गवर्नमेंट प्रोग्राम्स, एग्री कर रहे हैं? ये देखिए गवर्नमेंट प्रोग्राम्स, ये देखिए आया था क्वेश्चन ना इस साल, दैट सेंट्रल स्टेट रिलेशंस आर रनिंग ऑन कोऑपरेशन कन्फ्रंटेशन, एग्जांपल्स दीजिए, ये कोऑपरेशन का एग्जांपल, ठीक है। गॉट द पॉइंट स्टूडेंट्स, सो दिस इज अ क्लासिकल एग्जांपल ऑफ कोऑपरेशन ऑफ यूनियन सेंट्रल रिलेशंस, यू कैन लिंक दिस टॉपिक, दैट्स इट, ठीक है। एंड एक समस्या इसमें, एक इसका फायदा है फ्लेक्सीबिलिटी और डेटाबेस क्रिएशन, एक समस्या है राशन कार्ड नहीं रहेगा तो आपको दिक्कत की बात है। यही तो जुडिशरी कह रहा है बार बार कि खाने का, फूड सिक्योरिटी का एक बहुत बड़ा जिसके कहते हैं हर्डल है ये सिस्टम। अब आप बोलेगा ठीक है सर, क्या इस टॉपिक को हम लोग इंडियन इकोनॉमी में लिंक कर सकते हैं? यस, इंडियन इकोनॉमी फूड सिक्योरिटी टॉपिक, डू यू एग्री? टेल मी स्टूडेंट्स। यस, ये देखिए पॉवर्टी एलिवेशन, यस यू कैन लिंक दिस टॉपिक। चलिए आगे बढ़ जाएं स्टूडेंट्स अगले टॉपिक तरफ। मैंने अटैच किया हुआ है इस स्कीम के फायदे, इस स्कीम के घाटे, आपने ऑलरेडी देखा हुआ है इस न्यूज़ को, ठीक है। पहले भी बहुत बार ये न्यूज़ आया है, पढ़ते पढ़ते हम लोग थक गए, ठीक है, इस न्यूज़ को, लेकिन इम्प्लीमेंट नहीं हो पाया अभी तक। ये देखिए कोविड 19 न्यूज़, US अनाउंसेस $41 million एड, एडिशनल कोविड 19 असिस्टेंस टू इंडिया। ये देखिए US ने अनाउंस किया इंडिया के लिए, क्या एग्जाम्पल है ग्लोबल गवर्नेंस का, डू यू एग्री? ये देखिए ग्लोबल गवर्नेंस एग्जाम्पल, इज दिस अ करेक्ट एग्जाम्पल? यस, टू मैनेज कोविड 19, देश एक दूसरे के साथ आ रहे हैं, कंट्रीज आर कमिंग अप, इंस्टीट्यूशंस आर कमिंग अप, हेल्पिंग ईच अदर, ठीक है। ग्लोबल गवर्नेंस, डू यू एग्री विद मी स्टूडेंट्स? टेल मी, ठीक है। Yes, ये देखिए दिस क्या कहते हैं $41 million ये एड में अनाउंसमेंट्स हुए हैं, ठीक है। दैट मीन्स इट्स अ हेल्प नॉट टू बी टेकन बैक, ठीक है। और आगे देखिए स्टूडेंट्स, ये इससे इंडिया को क्या हेल्प मिलेगा? मेडिकल इंफ्रास्ट्रक्चर ठीक करने के लिए, देखिए हैवी अमाउंट ऑफ मनी इज कमिंग अप मेडिकल इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए। ये देखिए सेकेंड स्टेप, सेकेंड न्यूज, गवर्नमेंट नॉट फॉर सिप्ला टू इंपोर्ट मॉडर्नास कोविड 19 वैक्सीन, इज दिस अ क्लासिकल एग्जाम्पल? नया वैक्सीन और मॉडर्ना का वैक्सीन, ग्लोबल गवर्नेंस टू मैनेज कोविड 19। ये देखिए ग्लोबल गवर्नेंस, द क्वेश्चन इज गोइंग टू कम, ठीक है। थर्ड पॉइंट स्टूडेंट्स, ये देखिए कोविड 19 का न्यूज, वर्ल्ड बैंक रेजेस चाइनाज ग्रोथ आउटलुक टू 8.5%। एकमात्र इकोनॉमी पूरे विश्व की, ओनली इकोनॉमी ऑफ द वर्ल्ड, एकमात्र अर्थव्यवस्था पूरे विश्व की जिसमें वर्ल्ड बैंक ने कहा है इट विल रिकवर बाई 8.5% जीडीपी ग्रोथ रेट एंड द रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड विल बी अफेक्टेड। ये देखिए
Is this a problematic news for the whole of the world? Yes. The report adds to positive signs for China, the first major economy to rebound from the pandemic. ये देखिए. So this is COVID-19 का impact सबसे कम चाइना पे पड़ा, सबसे पहले वहीं से शुरू हुआ. ठीक है, तो ये दो तीन न्यूज हैं. ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं स्टूडेंट्स. लेट शिफ्ट टू सम पीआईबी न्यूज. ठीक है, पीआईबी न्यूज में ये देखिए, प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो न्यूज आज से शुरू हो रहा है. ठीक है, ये देखिए पहला न्यूज. यूनियन मिनिस्टर डॉक्टर जितेंद्र सिंह हेल्स इसरो फॉर एडिंग इंडियाज कोविड बैटल. एक सिंपल क्वेश्चन आ सकता है, स्पेस टेक का, स्पेस साइंसेस का इस्तेमाल एंड स्पेस ऑर्गेनाइजेशंस का इस्तेमाल. ये देखिए स्पेस इंस्टीट्यूशंस का इस्तेमाल कोविड-19 बैटल में. कैन दिस क्वेश्चन कम, टेल मी, इज इसरो हेल्पिंग मैनेज कोविड-19, टेल मी. तो ये देखिए यहां लिखा हुआ है, इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन इज हेल्पिंग अ लॉट. ठीक है, कैसे हेल्प कर रहा है ये देखिए. इसरो ने लिक्विड ऑक्सीजन प्रोवाइड किया था स्टेट गवर्नमेंट्स को. ये देखिए सबसे क्रूशियल पॉइंट, ये देखिए लिक्विड ऑक्सीजन, यस ये इस्तेमाल होता है स्पेस लॉन्चेस में. डू यू एग्री स्टूडेंट्स? ये देखिए ये क्रूशियल पॉइंट. ठीक है, इतना ही नहीं स्टूडेंट्स, लिक्विड ऑक्सीजन के अलावा, लिक्विड ऑक्सीजन तो सप्लाई किया गया, इट स्केल्ड अप द अवेलेबिलिटी. ये देखिए availability of oxygen across the country because of this only. अच्छा खासा रोल इसरो का भी है यहाँ पे. एंड क्या कहते हैं, इतना ही नहीं, वो टेक ट्रांसफर्स भी हो रहे हैं इसरो की तरफ से. एंड न्यू स्टार्टअप्स आर यूजिंग द स्पेस टेक्नोलॉजीज फॉर क्रिएटिंग न्यू मोबाइल एप्स यूज फॉर ट्रैकिंग वैक्सीनेशन, ट्रैकिंग दिस डिजीज, ट्रैकिंग द स्प्रेड ऑफ कोविड-19. तो इसरो का अच्छा खासा रोल है, बस एक्सक्यूज मी, टेक का रोल आएगा कोविड-19 कंट्रोल करने में. यूज दिस, दो एस्पेक्ट इसके. एंड ये देखिए INS तबर, सेकेंड न्यूज है, मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस का विजिट्स अलेक्जेंड्रिया इजिप्ट. ये देखिए इंडियन नेवी का शिप देखिए विजिट किया है अलेक्जेंड्रिया. अलेक्जेंड्रिया नेवल बेस कहाँ पे स्टूडेंट्स? ये देखिए, क्या ये इजिप्ट का रिवर नाइल के ऊपर एक सी पोर्ट है अलेक्जेंड्रिया? ये देखिए रिवर नाइल कमिंग आउट फ्रॉम दिस बेल्ट. ये देखिए यहां से राइज करते हुए दिस क्या कहते हैं रिवर नाइल, ये देखिए कमिंग टू मेडिटेरियन सी. इंडिया इजिप्ट कोऑपरेशन, इंडिया अफ्रीका कोऑपरेशन, डू यू एग्री? ये देखिए INS तबर अंडरटूक अ मैरिटाइम पार्टनरशिप एक्सरसाइज एट सी विद इजिप्शियन नेवी शिप. ये देखिए क्लासिकल एग्जांपल है इंडिया अफ्रीका पार्टनरशिप. ठीक है, इंडिया अफ्रीका पार्टनरशिप नेवी के फील्ड में, डिफेंस के फील्ड में. एंड ये शो कर रहा है स्टूडेंट्स दैट इंडिया एंड अफ्रीका आर वरिड अबाउट द इंडियन ओशन बेल्ट. इंडिया चाह रहा है कि इंडियन ओशन बेल्ट में उसका कोऑपरेशन बढ़े मैक्सिमम कंट्रीज के साथ में. ये देखिए INS तबर विजिट्स अलेक्जेंड्रिया इजिप्ट फॉर अ जॉइंट एक्सरसाइज विद नेवी शिप ऑफ इजिप्ट. ठीक है, तो यहां अलेक्जेंड्रिया सी पोर्ट जरूर मार्क कर लीजिएगा, बहुत फेमस सी पोर्ट है एंशियंट टाइम्स का. ठीक है, एंड इट इज दिस सी पोर्ट विच इज फेमस फॉर कॉटन एक्सपोर्ट्स अक्रॉस द वर्ल्ड. आपने सुना भी होगा स्टूडेंट्स, ये दिस क्वेश्चन कैन कम इन द स्टेट सर्विसेज एंड द अदर एग्जामिनेशन, नॉट इन UPSC, दैट इजिप्ट इज नोन एज द गिफ्ट ऑफ रिवर नाइल. ये पूरा बेल्ट डेजर्ट था, ठीक है, रेगिस्तान था, लेकिन गिफ्ट ऑफ रिवर नाइल दिस इजिप्ट बेल्ट. और यहीं पे शायद सबसे बेस्ट कॉटन होता है पूरे वर्ल्ड का, बेस्ट कॉटन ऑफ द वर्ल्ड. एंड ये एक्सपोर्ट्स अलेक्जेंड्रिया पोर्ट से होते हैं. ठीक है, दैट्स इट स्टूडेंट्स आउट हियर. और ये देखिए दिस एक और न्यूज, इनॉग्रेशन ऑफ लोडिंग ऑपरेशन ऑन मेडन वॉयज ऑफ कोस्टल शिपिंग. कोस्टल शिपिंग का मतलब क्या होता है स्टूडेंट्स? मेजर सी पोर्ट, ध्यान दीजिएगा, केरल. ये देखिए साउथ इंडिया का मैं पेनिनसुलर बेल्ट बना रहा हूँ, ये देखिए. ठीक है, दिस इज द केरल बेल्ट. यहाँ पे
यहाँ पे कोचिन सी पोर्ट, ठीक है, यहीं पे एक और सी पोर्ट ध्यान दीजिएगा, दिस बेपोर्ट सी पोर्ट, ये देखिए बेपोर्ट सी पोर्ट। इसका मतलब क्या होता है स्टूडेंट्स कि कोस्टल शिपिंग, ये देखिए कोचिन इज अ मेजर सी पोर्ट, डू यू एग्री, मेजर मेजर का मतलब क्या होता है, भारत सरकार के अंडर में, बेपोर्ट इज अ माइनर सी पोर्ट, स्टेट गवर्नमेंट के अंदर में। और ये कोचिन से अगर बेपोर्ट आप शिपिंग से जाइएगा, इसे कहा जाएगा कोस्टल शिपिंग। कोस्टल शिपिंग इज दिस वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, यस, व्हाई व्हाई इज कोस्टल शिपिंग इंपॉर्टेंट स्टूडेंट्स, बिकॉज कोस्टल शिपिंग विल टेक द प्रेशर ऑफ द रोड्स एंड रेलवेज, डू यू एग्री, रोड्स एंड रेलवेज से प्रेशर हटाएगा कोस्टल शिपिंग। मैंने ये ट्रांसपोर्ट में पढ़ाया था आप लोगों को, इंडियन इकोनॉमी में। एंड अगर हटाएगा प्रेशर तो फायदा क्या है इसका, डज हैव अ लुक स्टूडेंट्स, इज द वॉटर ट्रांसपोर्ट द क्लीनेस्ट मोड ऑफ ट्रांसपोर्ट, वॉटर ट्रांसपोर्ट इज क्लीनेस्ट मोड एंड ग्रीनेस्ट मोड ऑफ ट्रांसपोर्ट, ये देखिए क्लीन एंड ग्रीन, इसका साफ मतलब है अच्छा रहेगा इंडिया के लिए, ग्रीन मोड ऑफ ट्रांसपोर्ट, क्लीन मोड ऑफ ट्रांसपोर्ट, रोड से प्रेशर हट जाएगा, रेलवे से प्रेशर हट जाएगा, और इसी को कहते हैं द कोस्टल शिपिंग विल हेल्प इन कॉम्प्लीमेंटिंग कॉम्प्लीमेंट्री ट्रांसपोर्ट, ये देखिए कॉम्प्लीमेंटिंग द रोड्स एंड रेलवेज टू टेक ऑफ द प्रेशर। आज की तारीख में रोड्स एंड रेलवेज पे बहुत प्रेशर है, तो ये देखिए नाम ही है ग्रीन फ्रेट कॉरिडोर पार्ट टू, ये देखिए ग्रीन फ्रेट कॉरिडोर टू, ये देखिए इसका मतलब है ये कार्गो ट्रांसपोर्ट के लिए है। वेरी गुड, वेरी गुड इनिशिएटिव, इट्स वेरी गुड इनिशिएटिव, कार्गो ट्रांसपोर्ट वाया कोस्टल शिपिंग, ये देखिए छोटे छोटे सी पोर्ट्स तक ले जाने के लिए। शिप से जितना पॉल्यूशन होता है वर्ल्ड में, ध्यान दीजिएगा पूरे वर्ल्ड की बात हो रही है, वो कहीं कम होता है एज कंपेयर टू, एंड अगर इस पे इंस्टॉल्ड रहे ग्रीन एनर्जी, इट्स वेरी लेस एज कंपेयर टू रेलवे एंड रोड, दैट्स इट। तो दैट्स इट स्टूडेंट्स, आई सपोज आज का सेशन पसंद आया, आज से पीआईबी शुरू हो गया, ग्रीन फ्रेट कॉरिडोर, दिस यू ऑल्सो हर्ड अबाउट INS तबर विजिट्स अलेक्जेंड्रिया इजिप्ट इन पीआईबी, ऑल्सो इसरोज रोल इन कोविड बैटल, क्या कहते हैं, काउंटरिंग कोविड, और उसके पहले आपने न्यूज में पढ़ा, ये देखिए दिस कोविड 19 रिलेटेड न्यूज, एंड ऑल्सो वन नेशन वन राशन कार्ड टू बी इनिशिएटेड, जुडिशरी ने कहा है, लास्ट डेट दे दिया July 31, ठीक है, एंड स्टूडेंट्स अलॉन्ग विद इट दिस क्या कहते हैं सेक्युलरिज्म के ऊपर मैंने पढ़ा दिया, दैट कुछ भी आएगा तो यू कैन पुट दिस रिपोर्ट, ठीक है, नहीं मन होगा मत पुट कीजिएगा, मन होगा पुट कर दीजिएगा, बात हमेशा मेजॉरिटी की होती है, ठीक है। और ये देखिए इसके अलावा स्टूडेंट्स इंडिया यूएस रिलेशंस, हम ये अभी देखेंगे न्यूज कमिंग डेज में, और उसके पहले एवलांच एंड ये देखिए ग्लेशियर लेक्स एटलस, ये देखिए। तो बस स्टूडेंट्स मिलते हैं 8 बजे, नमस्कार जय हिंद, मिलते हैं 8 बजे एडिटोरियल्स एंड आर्टिकल्स के सेशन में। थैंक्स अ लॉट फॉर लिसनिंग टू मी, कोऑर्डिनेटिंग एंड कोऑपरेटिंग विद मी इन द मॉर्निंग सेशन एट 6:15 AM, दैट्स इट, दिस इज द टेलीग्राम चैनल unacademy_anurag_singh, कम फॉर द फ्री PDF 9 AM, इट विल बी पोस्टेड। नमस्कार, जय हिंद, बी प्राउड टू बी इंडियन सिटीजन एंड